हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कैसे सिखाएं बच्चों को फोनिक साउंड्स। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं ए से। ए की फोनिक साउंड है ए सेज ए। हमेशा हम बच्चों को जब भी सिखाते हैं तो हमने ए फॉर एप्पल कभी नहीं सिखाना, हमने बोलना है ए सेज ए like this. B ba C ka D da E ए। या फिर आप बच्चे को बोल सकते हैं ए एप्पल, B बॉल, C कैट, D डॉग, E elephant, F fish, G grapes, H hat, I ice cream, J jug, K kite, L lion, M monkey, N nest, O orange, P parrot, Q queen, R rose, S sun, T tomato, U umbrella, V van, W watch, Xmas tree, Y yacht, Z zebra,